फलाहारी रेसिपीज़ की सीरीज़ में आज हम बनाएंगे आलू बोंडे विद चटनी। तो इसके लिए सबसे पहले फिलिंग बना लेते हैं। तो इसके लिए मैंने ले लिया है कढ़ाई में तेल, उसमें डालेंगे जीरा, हरी मिर्च और अदरक को थोड़ा सा भूनेंगे। बॉइल्ड और मैश किए हुए आलू हम इसमें डालेंगे, साथ में डाल देते हैं नमक, धनिया का पत्ता और अच्छे से मिक्स करेंगे, आलू को भूनेंगे। लास्ट में डालेंगे लेमन जूस और ठंडा होने रख देंगे। चटनी के लिए भुनी हुई मूंगफली, हरी मिर्च, हरा धनिया, दही, नमक डालकर अच्छे से पीस लेते हैं, इसका पेस्ट तैयार कर लेते हैं। अब इसका घोल तैयार कर लेते हैं। तो सिंघाड़े का आटा लिया है 1 कप और इसमें डालेंगे नमक, काली मिर्च और 1 से 1.5 कप पानी डालकर घोल तैयार कर लेते हैं। आलू की सब्जी की बॉल्स बनाकर हम इसे डिप करेंगे हमारे घोल में और अच्छे से इसे डिप करने के बाद हम फ्राई करेंगे गरम तेल में और इसे गोल्डन ब्राउन कलर होने तक फ्राई करेंगे और एकदम क्रिस्पी, बहुत ही टेस्टी हमारे आलू बोंडे या आलू के पकौड़े बनकर तैयार होते हैं। और चटपटी चटनी के साथ इसे हम सर्व करेंगे। तो हैप्पी नवरात्रे।